श्री जगन्नाथपुरी में श्रीनिवास पंडित जी रहते थे। श्रीनिवास पंडित जी के आंगन में चेतन महाप्रभु कीर्तन करने आते थे। चेतन महाप्रभु जब कीर्तन करने आए तो श्रीनिवास पंडित जी का एक ही बेटा था। खूब कीर्तन हो, सारे वैष्णव आए, आनंद से कीर्तन, हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल, कीर्तन करते करते रहे। यही काल था, रथ यात्रा कुछ दिन बाद होने वाली थी। एक बेटा श्री श्रीनिवास पंडित जी, और उस इकलौते बेटा को सर्पदंश हो गया और उसके प्राण निकल गए। पत्नी मूर्छित हो जाए, इतना रोए, श्रीनिवास पंडित जी रोए, किसी को खबर नहीं, बेटा मारा गया। पत्नी जोर जोर से रोए तो श्रीनिवास पंडित जी ने उसका मुंह दबा दिया। क्यों रो रही है नाथ, क्यों ना रो, मेरा इकलौता पुत्र यह मृत्यु को प्राप्त हो गया है और आप कह रहे हैं मैं रोऊं ना। चेतन श्रीनिवास पंडित जी कहते नहीं देवी, रोना नहीं। क्यों, आज अगर तू रोएगी तो सारे नगर में हल्ला हो जाएगा, मेरा बेटा चला गया। सारे नगर में हल्ला होगा, मेरा बेटा चला गया। और सच कहूं, और जब चेतन महाप्रभु को पता चल जाएगा कि मेरा बेटा चला गया तो देवी आज वो मेरे आंगन में कीर्तन करने नहीं आएंगे। बस आज कीर्तन हो जाने दे, फिर भले तू जी भर के रोना। उस बालक का हाथ पकड़ के खींच कर मरे हुए बालक को ले गए, कक्ष में बंद कर दिया। सायकाल हुई, श्री चेतन महाप्रभु जी कीर्तन करते करते श्रीनिवास पंडित जी के मंडपम में आए। दोनों दंपति बैठे, सारे वैष्णव बैठे, कीर्तन चल रहा, हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। और एक क्षण हरि बोलते बोलते चेतन महाप्रभु ने श्रीनिवास पंडित से पूछा, श्रीनिवास आज तेरा पुत्र नहीं दिख रहा, कहां गया तेरा पुत्र? कीर्तन में आकर बैठता था, कहां है तेरा बेटा? श्रीनिवास पंडित ने कभी झूठ नहीं बोला प्राणनाथ, रो रहे आज, और रोकर अपने जीवन में पहली बार असत्य समभाषण कर रहे। कहा महाप्रभु मेरा बेटा यहीं यदा कदा कहीं खेल रहा होगा। इतना कहा, इतने में जिस कक्ष में मरे हुए श्रीनिवास पंडित जी के पुत्र पड़े हुए थे वहीं करताल रखे थे। एक वैष्णव करताल उठाने गया और द्वार खोलकर जैसे करताल उठा रहा तो क्या देखता, श्रीनिवास पंडित का बेटा मरा हुआ पड़ा है। और वो कह रहे हैं यहां भ्रमण कर रहा होगा। वो वैष्णव दौड़ा आया, कहा महाप्रभु क्या बात है? बोले चेतन महाप्रभु श्रीनिवास पंडित का बेटा यहां भ्रमण नहीं कर रहा, क्रीड़ा नहीं कर रहा, वो तो कक्ष में मरा पड़ा। और जो सुना चेतन महाप्रभु ने, दोनों दंपति भयंकर रुदन करने लगे। आज चेतन महाप्रभु कौन है? राम जी रामानंदाचार्य बनकर आए। क्यों आए? श्री भरत जी की रहनी को रहने के लिए। क्यों आए? भरत जी की रहनी को रहने के लिए। राम जी से पूछा तुम्हें किस बात का है? बोले मैंने सब कुछ किया, रामावतार में मैंने सब किया, पर बस मैं अपने भैया भरत के जैसी रहनी नहीं रह पाया। जो त्याग मेरे भरत ने किया वो त्याग में नहीं कर पाया। क्यों? सारा संसार पृथ्वी पर सोता था, पर मेरा भैया भरत 10 हाथ गहरा गड्ढा खोदकर नंदीग्राम में भूमि के अंदर सोता था। और श्री भरत जी के लिए लिखा, भागवत के 9वें स्कंद में लिखा है, भरत जी क्या खाते हैं? बोले गायों को जौ खिलाते हैं, और वो जौ गाय गोबर के माध्यम से त्यागती है। उन जौ को भिगोकर सरयू जी के जल में प्रसाद बनाकर भरत जी पा रहे। वो भरत जी का त्याग है। राम जी से पूछा आओगे? कहा मैं कलयुग में आऊंगा। कब? कलयुग में मैं अपने भक्त श्री भरत की जैसी रहनी को रहने के लिए मैं कलयुग के प्रारंभ में
आद्य जगतगुरु श्रीमद रामानंदाचार्य बनकर आऊंगा। वही राम जी रामानंदाचार्य बनकर आए, भरत जी की रहनी रही। और श्री कृष्ण से पूछा, आपको कृष्णावतार में सब कुछ प्राप्त हुआ ना? तो कृष्ण भगवान कृष्ण कहते सब प्राप्त हुआ मुझे, और फिर भी मैं कलयुग में आऊंगा। क्यों? बोले जैसी रहनी मेरी आह्लादनी शक्ति राधा रानी ने रही है, वैसी रहनी मैं नहीं रह पाई। क्यों? अरे त्रेता के लक्ष्मण जी ने तो 14 वर्ष के लिए निद्रा का और नारी का परित्याग किया, पर द्वापर की राधा रानी ने 100 वर्ष तक निद्रा का परित्याग किया था। किशोरी जी 100 वर्ष तक सोई नहीं है, और किशोरी जी 100 वर्ष तक गोविंद की स्मृति में रोई नहीं। भगवान को वचन दिया। तो ठाकुर जी क्या कहते हैं? मैं कलयुग में आऊंगा। बोले कैसे? बोले मैंने प्रभु तो बन लिया, अब मैं प्रभु बनकर नहीं आऊंगा। तो बोले कलयुग में मैं राधा रानी के भाव में रहने के लिए श्री चैतन्य महाप्रभु बनकर आऊंगा। वही भगवान कृष्ण इस कलयुग में श्री चैतन्य महाप्रभु के रूप में आए। तो जब श्रीनिवास पंडित का वो पुत्र मारा, प्राण निकल गए, मृत्यु को प्राप्त हो गया, आज चैतन्य महाप्रभु ही रो रहे हैं। और श्री चैतन्य महाप्रभु ने तुरंत वैष्णव से कहा, जाओ मरे हुए इस बालक को कक्ष से बाहर लेकर आओ। और मरे हुए बालक को जैसे कक्ष से बाहर लेकर आए और श्रीनिवास पंडित के कीर्तन के आंगन में जाकर उसको पटक दिया। और चैतन्य महाप्रभु श्री जगन्नाथ महाप्रभु को ललकार रहे हैं, कहा हे महाप्रभु, हे महाप्रभु, अगर आज मेरे कीर्तन करते तक बालक जीवित नहीं हुआ तो अब तुम्हारे नाम में किसी की निष्ठा नहीं है। मैं जब तक कीर्तन कर रहा हूं इस बालक, मरे हुए बालक को उठकर खड़ा हो जाए। और जैसे कीर्तन चालू हुआ, हरि बोल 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 नाम का कीर्तन प्रारंभ हुआ। कैसी हरि बोल प्रारंभ हुआ? हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 हरि बोल कीर्तन प्रारंभ हुआ और मरा हुआ वो बालक पड़ा हुआ है।
और उसी समय वो मृत बालक को जोर से आवाज आकर चैतन्य महाप्रभु कहते हैं, हे श्रीनिवास पंडित के पुत्र, भगवान के कीर्तन में करताल बजाने के लिए खड़ा होगा। और जैसे चैतन्य महाप्रभु ने कहा, श्रीनिवास पंडित के पुत्र, भगवान की कीर्तन में करताल बजाना है, खड़ा हो जा। और जैसे ही कहा, हरि बोल हरि बोल हरि बोल कीर्तन करने लगे। उसी समय श्रीनिवास पंडित के आंगन में पड़ा हुआ वो मरा हुआ बालक उठकर खड़ा हो गया। एकदम उठकर खड़ा हो गया और जैसे उठकर खड़ा हुआ, हरि बोल हरि बोल हरि बोल कीर्तन करने लगा। इसलिए भगवान कहते हैं, चैतन्य महाप्रभु जी कह रहे हैं, चैतन्य चरितामृतम में स्वामी श्री चैतन्य महाप्रभु जी कह रहे हैं, हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम केवल। अरे भगवान के नाम में और भगवान के आश्रय में जाकर, संसार में ऐसा कौन है जो भगवान के आश्रय में गया और उसको पछताना पड़ा। उनके आश्रय जाने वाला कभी पछतावा नहीं था उसको।